सफ़र सिर्फ सड़कों का नहीं होता, कुछ रास्ते दिल से भी गुजरते हैं। ये है हमारी बाइक और ये हैं हम। चलिए सफ़र शुरू करते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं सुमित श्रीवास्तव, आपका दोस्त, आपका होस्ट। एक बार फिर से स्वागत करता हूं अपने चैनल के एक नए वीडियो में, जो कि द ब्यूटी ऑफ पूर्वांचल का एक नया सीरीज वीडियो होने वाला है। और आज है 11 तारीख, 11/2/2026। दिन की बात की जाए तो आज है बुधवार। आज सारी दुकानें, सारी ऑफिस तो नहीं, सारी दुकानें लगभग बंद रहेंगी। ये है कुछ माहौल अपने बड़ौली चौराहा स्वर्ण जयंती चौक का।